Slowly, baby. Don't be scared. देखो कुक्कू मामा के साथ जाना। ये तो बता दो सब लोग, ताकि आप स्केर्ड हो जाओ। देखो दीदी के पहले। Don't run. Wait, baby. Don't go. पीछे। कितनी दूर है यहाँ पे? तुम्हें आने दो। जरा पकड़ लो भाई, इतने बोर्ड में लाया हूँ पैदल ना चलना ना, जो कॉर्बेट वाला उसे लोग इसे ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि इसमें रास्ता पूरा है। हाँ कॉर्बेट जाती हैं हाँ अंदर तक, वहीं पार्किंग है। वहीं पार्किंग है अंदर, कोई दिक्कत नहीं है। कैमरा करता है सब आ जाता है। सही बात है। तो वहाँ से इतना पैदल चलना होगा मैक्सिमम, यहाँ से जहाँ हम जाने वाले सिर्फ इतना पैदल चलना। वो चल रहा है क्या? वो 250 मीटर से आगे कॉर्बेट डाल ना सर, वो तो बंद है। वो तो मेरे ख्याल से 1 तारीख से बंद है। बंद हो गया होगा। 1 जुलाई, अक्टूबर में खुलेगा। चलो लेट्स गो, भैया के पीछे। अक्टूबर में आना पड़ेगा आपको उसके लिए। चलो लेट्स गो, बहुत पास है। आज आप कोई बहुत दूर कोई है? चलो बिल्कुल सेंटर में रहना है बेटू, है ना, साइडों में नहीं जाना। हाँ यस, प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, आपको बिल्कुल सेंटर में रहना है जहाँ पे स्टोन्स हैं। ओके मेरा समय बचा ना, वरना मैं वाओ, यू आर ए विनर। वो कैसे आ जाएंगे इतनी दूर यार? नेटवर्क आ रहे हैं वो आगे ऊपर को, आगे वहीं पे है ना, गेट पे ही हूँ। लो मेरी बात करा दो। तो बात कैसे कराऊँ जब यहाँ पे तो नेटवर्क ही नहीं आ रहे यार? यहाँ से 5 कदम पीछे नेटवर्क आते हैं। आपके समझ से नेटवर्क नहीं, गायब है। अभी तो मैंने वहाँ से बात ही की, नेटवर्क अब आने रहा। पॉज है। अरे बाप रे बाप, उनसे बात करवा लेंगे। अरे यार अबे बटरफ्लाई,
अबे आपके ही पीछे पड़ गई बेटू। ये देखो ब्लैक एंड येलो। चलो सेंटर में चलो, ठीक है। स्लोली जाना, जाओ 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 जाओ। वेरी गुड। नहीं स्लोली स्लोली, फास्ट नहीं। नहा सकते हो आप, नीचे जाना। चलो आप भी नहाओ। दीदी हमें तो पता नहीं था, देखो बेटू यहाँ पे बहुत स्लिपरी है। यहाँ पे आप अपने सैंडल उतार, यहाँ पे सैंडल उतार के रख दो ऊपर। सैंडल उतार के ऊपर रख दो, ऊपर रख दो। रखो तो सही, तभी तो वाटर में पैर डुबाओगे। ऊपर रख दो। अबे भाई ये नौकरी करवा रहे हो मुझसे क्या, तुम्हारे बाप की। चलो मैं भी आ रहा हूँ, मेरे लिए भी वेट करना पड़ेगा आपको। मेरे लिए वेट करो। आठ मिनट। यार अब यहाँ से कैसे